यह गाय बहुत मेहनती है, दिन भर खनती रहती है और केले का खेती करती है और उसमें पानी डालती है। धीरे धीरे केले का पेड़ बड़ा होता चला जाता है, लेकिन एक दिन एक हरामी भालू खेत में आ जाता है और केले तोड़कर बर्बाद करने लगता है। तभी गाय आती है, भालू से लड़ने लगती है, लेकिन भालू ताकतवर होने के कारण गाय को उठाकर पटक देता है और गाय पुलिस स्टेशन फोन करके पुलिस बुलाती है। पुलिस आती है, गाय पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं और भालू को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। यह क्या, आपने इस गाय के लिए अभी तक एक लाइक